નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો બધા જ વિદ્યાર્થી મિત્રોનું આજના આ વિડીયોમાં હાર્દિક સ્વાગત છે સર્વ પ્રકારની સિદ્ધિ આપનાર શ્રી સિદ્ધિ વિનાયકજીના શ્રીચરણોમાં કોટી કોટી વંદન કરી આજે આપણે ધોરણ દસમાં જે પણ વિદ્યાર્થી હિન્દીનું પેપર આપનાર છે એ બધા જ વિદ્યાર્થી મિત્રોને ખૂબ જ ઉપયોગી થાય એવી કહાવતો છે જે તેના અર્થની સાથે લખવામાં આવેલી છે જે ધ્યાનથી સાંભળવાની છે અને સાંભળ્યા પછી એકવાર ફરી એકવાર આખો વિડીયો જોઈ રિવિઝન પણ કરવાનું છે જેથી તમારો માર્ક છે એ જાય નહીં કહાવત મુહાવરે બધું વ્યવસ્થિત વ્યાકરણ છે એક એક માર્કમાં પૂછાય ને આપણો એક માર્ક જાય નહીં એ ખાસ ધ્યાન રાખવું नाम बड़े और दर्शन छोटे नाम के विपरीत व्यक्तित्व होना, बीजू काला अक्षर भैंस बराबर बिल्कुल अनपढ़ होना, बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए तो बिना समझे बूझे काम करने पर बाद में पछताना पड़ता है नाच न जाने आंगन टेढ़ा अपनी असमर्थता छिपाने के लिए बहाना बनाना पांचव अपनी डफली अपना राग मिलकर काम न करने पर कहा जाता है स्वामी होना सहज है दुर्लभ होनो दास स्वामी बनना आसान है દાસ બનના કઠિન હૈ સાવન સુખેન ભાદો હરે અચ્છે બુરે સમય મેં એક સા અપરિવર્તિત રહેના વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી આ ચેનલ પર નવા છો તો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરજો વિડીયોને લાઈક કરજો ને તમારા સાથી મિત્રો સાથે અવશ્ય શેર કરજો સાવન સુખેન ભાદો હરે અચ્છે બુરે સમય એક સા अपरिवर्तित रहना दूध का दूध पानी का पानी सच्चा न्याय करना नौ नगद न तेरह उधार कुछ न मिलने की अपेक्षा थोड़ा बहुत मिल जाना भी बेहतर है न रहेगा बास न बजेगी बासुरी, कार्य न करने के लिए कारण को ही तहस नहस कर देना जिसकी लाठी उसकी भैंस संसार में सब जगह बलवान व्यक्ति की ही विजय होती है सौ सुनार की एक लुहार की कमजोर की सौ चोटे तथा बलवान की एक चोट बराबर होती है दुधार गाय की लात भी भली जिससे लाभ हो उसकी जिंदगी भी सहनी पड़ती सांप भी मरे और लाठी भी न टूटे बिना किसी तरह का नुकसान सहे काम पूरा करना चार दिनों की चांदनी फिर अंधेरी रात जीवन में सुख थोड़े दिनों के लिए या अल्पकाल के लिए होता है जहाँ चाह वहाँ राह दृढ़ इच्छा हो तो कोई न कोई रास्ता मिल ही जाता है किसी का घर जले कोई तापे एक के नुकसान से जब दूसरा लाभ उठाए सिर मुंडाते ही ओले पड़े कार्य के आरंभ में ही विघ्न आना रस्सी जल गई बल न गया बर्बाद होने पर भी अपनी अकड़ न छोड़ना विष घर का भेदी लंका ढावे आपस की फुट से अपना ही सर्वनाश होना अकेला चना भांड नहीं फोड़ सकता बड़ा काम एक आदमी से नहीं हो सकता दूसरे के दूर के बोल सुहावने लगे सभी चीज़ें दूर से ही अच्छी लगती है आँख के अंधे नाम नयन सुख गुण के विरुद्ध नाम होना करत करत अभ्यास ते जड़मती होत तुझान किसी विषय का निरंतर अभ्यास करने से मूर्ख व्यक्ति भी पारंगत हो जाता है करेला और नीम चढ़ा स्वाभाविक कटुता हो और किसी कारण उसमें वृद्धि हो तब कहा जाता हे, हाथ कंगन को आरसी क्या जो बात या घटना प्रत्यक्ष हुई हो उसके लिए किसी प्रकार के प्रमाण की आवश्यकता नहीं है पराधीन सपने हु सुख नहीं परतंत्र व्यक्ति को स्वप्ने में भी सुख प्राप्त नहीं होता कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू बीतेली दो व्यक्ति की योग्यता में जमीन आसमान का फर्क होना अधजल गगरी छलकत जाय अल्प ज्ञानी अधिक ज्ञानी होने का स्वांग करता है अंधा क्या चाहे दो आंखें किसी के पास जिस वस्तु की कमी होती है उसी की वह कामना करता है अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत कोई काम बिगड़ जाने के बाद उस पर पश्चाताप करना व्यर्थ है। तेते हैम्बी -ते सोर, अपनी शक्ति के अनुसार ही खर्च करना चाहिए अंधेरी नगरी चौपट राजा अधिकारी अयोग्य होने पर सारे काम बिगड़ते हैं दुविधा में दोनों गए माया मिली न राम जिसका मन अस्थिर हो वह किसी प्रकार का लाभ प्राप्त नहीं कर सकता अपनी गली में कुत्ता भी शेर होता है अपने घर पर या मोहल्ले में कमजोर आदमी भी वीरता प्रदर्शित करता है अंधों में काना राजा मूर्खों के मूखों नहीं परंतु मूर्खो मूर्खों के समुदाय में थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा आदमी भी पंडित माना जाता है जैसी करनी वैसी भरनी अच्छे काम करने से अच्छा और बुरा काम करने से बुरा फल मिलता है आटे के साथ गुण भी पिसता है दोषी आदमी के साथ रहने वाले निर्दोष आदमी को भी परेशानी उठाने पड़ती है विद्यार्थी मित्रों मारा वीडियो ने लाइक कर जो चैनल ने सब्सक्राइब कर जो ने तुम्हारा साथी मित्रों ने अवश्य शेयर कर जो आम खाने से काम पेड़ गिनने से क्या मतलब कि बात करनी चाहिए बेमतलब की नहीं तो डाल डाल में पात पात एक चालाक हो और दूसरा उससे भी बढ़कर चालाक हो एक तरफ खाई एक तरफ खंडक दोनों तरफ संकट होना मुख में राम बगल में छुरी કથની ઓર કરની મેં અંતર હોના લાતો કે ભૂત બાતો સે નહીં માનતે તો બુરે લોકો કે સાથ બુરા વ્યવહાર કરને સે સહી નતીજા નીકળતા હે વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી એકવાર અવશ્ય ધ્યાનથી સાંભળી લેવું વાંચી લેવું જેથી તમારી એક પણ કહાવત છે એ ખોટી ના પડે જે ના સમજાય જે શબ્દનો અર્થ ન સમજાતો હોય એ પણ છે એ ખાસ કરીને સમજી લેવો કહાવત છે જો કહાવત આવડે છે તો તેના આધારે તમે જે મુહાવરામાં વાક્ય પણ બનાવી શકો છો તો ખાસ કરી અને ફરી એકવાર આખો વિડીયો છે એ સાંભળી લેવો જે તમને પરીક્ષામાં ખૂબ જ ઉપયોગી બનશે